नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे आप 1 मिनट में अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं, वो भी बिना किसी एप्लीकेशन के यूज। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस लिंक से आप हिंदी की रिंगटोन, इंग्लिश की रिंगटोन, मैसेज टोन वो बना सकते हैं। तो आइए नेम रिंगटोन हिंदी पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप अपना इसमें नाम डाल लीजिए। मैं नाम फिल कर रहा हूँ। म्यूजिक सेलेक्ट कर लीजिए। बहुत सारी म्यूजिक है, आप जो भी सेलेक्ट करें। मैं गलियाँ वाली कर रहा हूँ, क्लिक कर दीजिए आप। क्लिक करने के बाद आप इसको प्ले कर लीजिए। आप इसको यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, तो आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। दिल तोड़ के हंसती हो मेरा, वफाएं मेरी।